बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, की हाल चाल जे ठीक ठाक हो। अज जनाब असीं छोटे जे शैड दे विच आए हैं। घर दे विच जनाब उन्होंने गावां मज्झां रखियां होईयां दुद्ध वास्ते, अपनी ज़रूरत वास्ते। ठीक है जी, अज तुहानूं उन्हां दा व्यू विखाने कि छोटे जे घर दे विच जनाब तुसीं मतलब कि इहो जिहा फार्म बना सकदे हो। इस तरीके नाल तुसीं जनाब अपना ताज़ा फ्रैश दुद्ध, खालस दुद्ध तुसीं मतलब कि घर च पी सकदे हो। ठीक है ना, तो कोई मुश्किल नहीं है जनाब, बिल्कुल आसान है जी। तो असीं तुहानूं विखाने जनाब अज ये तो नाज़रीन है, देख लो जनाब कितनियां प्यारियां झोटियां हैगियां ने। देखो जी नाज़रीन, तुहानूं सलाम कर रही ने सारियां गावां तुहानूं सलाम कर रही ने। देख लो जी, है देखो जी, सलाम की जी तुहानूं इन्होंने सारिਆਂ ने। ये बच्चा है जी, ठीक है ना, एक भी है जी बच्चा है जी, बच्ची है ना गाइयों की बच्ची। हाँ हाँ है, वो मैरू माल सी, है गोगा माल जी। इधर ये बहुत ज़्यादा फायदे है जनाब, इन्ना कि जानवर नूं एक बंदा साਂਭ लैंदा। ऊपर जनाब इन्होंने इन्हां दे गर्मियों वास्ते पक्खा भी लगाया होया। ये तो मारन भी पैंदी आ। टोका लगाया जी मोटर पट्ठियां वास्ते।